وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال تعالى في موضع آخر فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور برادران اسلام الاسلامی ماں اور بہن ساری تعریفیں کبریائی بزرگی بڑائی عز و شرف جاہ و جلال صرف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ساری مخلوقات کو پیدا کیا اس اللہ کا لاکھوں کروڑوں شکر احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو نہ صرف یہ کہ انسان بنا کر پیدا کیا بلکہ اسلام کی دولت سے ہمیں نوازا اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی محنتوں اور کوششوں سے آج دین اسلام ہم تک پہنچا ہے حضرات میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد ایک آیت کی تلاوت کی اللہ نے فرمایا فمن زحزح عن النار کہ جو بھی آدمی جہنم سے بچا لیا جائے وہ ادخل الجنہ اور جنت میں داخل ہو جائے فقد فاز تو یہ کامیابی ہے تو انسان کی سب سے بڑی کامیابی کیا ہے انسان کی کامیابی کس کو کہتے ہیں اللہ نے اس آیت میں بتلا دیا کہ جو انسان جہنم سے بچ گیا اور جنت میں داخل ہو گیا یہی سب سے بڑی کامیابی ہے اور اس سے بڑی کامیابی کچھ نہیں ہے تو ہر انسان کا ایک جو ٹارگٹ ہونا چاہیے وہ یہی ہونا چاہیے کہ اس زندگی میں ہم ایسے اعمال کریں ایسے کام کریں کہ جس سے ہم جہنم سے بچ جائیں اور جنت کو پا جائیں یہ رمضان کا مہینہ ہے خصوصیت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے سلسلے میں فرمایا کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں کیا مطلب ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ تم کثرت سے ایسے اعمال کرو کہ جس سے تم جنت پا سکو جہنم کے دروازے بند ہو چکے ہیں تمہارے لیے اپنے آپ کو جو ہے جہنم سے بچا لو کثرت سے توبہ اور استغفار کرو کثرت سے ایسے اعمال اختیار کرو جس سے تم اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکتے ہو یہ بات بتائی گی تو جہنم کس کو کہتے ہیں جہنم کیا ہے جہنم کیا کوئی چھوٹی جگہ ہے یا بڑی جگہ جہنم ایک بہت بڑی جگہ ہے اتنی بڑی جگہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کے 70,000 لگام ہیں 70,000
उसके बाग हैं, लगाम हैं, और हर एक लगाम को 70,000 फरिश्ते जो है पकड़े हुए हैं। तो क़ियामत के दिन 70 लगामों को और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते पकड़े हुए होंगे, खींच करके जो है लाया जाएगा जहन्नम को। इतनी बड़ी है जहन्नम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर 1,000 में से 999 लोग, 999 पीपल जो है लोग जो है जहन्नम में जाएंगे, और एक आदमी ही 1,000 में जो है जन्नत में जाएगा। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजाहत करते हुए बयान फरमाया कि जो 999 लोग जहन्नम में जाएंगे, वो जो है याजूज माजूज की बड़ी तादाद उनमें होगी, लेकिन आप ये देखिए कि 1,000 में से, हर 1,000 में से 999 लोग जहन्नम में जाएंगे, तो जहन्नम कितनी बड़ी होगी। अब इतने लोग दाखिल होने के बावजूद भी जहन्नम ये कहेगी वतकुलु हल मिन मज़ीद, क्या और भी बाकी हैं क्या लोग, जहन्नम को और तलब होगी लोगों की, तो जहन्नम पूछेगी और भी लोग हैं क्या, जहन्नम पूछेगी, इतनी बड़ी होगी। जब जहन्नम को क़ियामत के दिन लाया जाएगा, तो जो काफिर मुशरिकीन मुनाफिकीन होंगे, जहन्नम को देखकर ही उनके चेहरे सियाह पड़ जाएंगे। तो इतनी ख़तरनाक हालत होगी, जहन्नम को जब लाया जाएगा तभी से यह हालत हो जाएगी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत जहन्नम के ऊपर से, जहन्नम के ऊपर से एक ब्रिज डाला जाएगा, एक पुल डाला जाएगा, जिसे उसी को हम जानते हैं पुल सिरात कहा जाता है। तो इस पुल सिरात को जब डाला जाएगा जहन्नम के ऊपर से, उस पर से हर आदमी को गुजरना होगा, कोई भी बचेगा नहीं। तो जब गुजरना होगा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं और मेरी उम्मत के लोग सबसे पहले गुजर जाएंगे, और उस दिन किसी भी आदमी को जबान खोलने की इजाज़त नहीं होगी, बात करने की इजाज़त नहीं होगी किसी भी आदमी को, सिवाय रसूलों के। और रसूल कहेंगे क्या उस मौके पर, अल्लाहुम्मा सल्लिम सल्लिम, अल्लाह तो मुझे जहन्नम से बचा ले, जहन्नम से बचा ले। ये अंबिया की ज़बान से निकले हुए कलिमात होंगे, अंबिया अपनी ज़बान से ये कहेंगे अल्लाह मुझे जहन्नम से बचा ले कहेंगे अंबिया इकराम। ये जो ऐसा माहौल होगा, ऐसी हालत होगी उस दिन जब जहन्नम को लोग देखेंगे और अंबिया खुद जो है इस तरह की दुआएँ करेंगे। तो इतनी ख़तरनाक जो जहन्नम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको तैयार करके रखा है कुफ्फार के लिए, मुशरिकीन के लिए, मुनाफिकीन के लिए, गुनाह करने वालों के लिए, कबीरा गुनाह करने वालों के लिए। आखिर इस जहन्नम से बचने के असबाब क्या हैं, कैसे हम इस जहन्नम से बचें? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी बातें हमें बताई हैं, बहुत सारे असबाब हमें बताए हैं, उन्हें इख्तियार करके हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं। तो सबसे पहला सबब जिससे हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं वह है तौहीद। तौहीद सबसे बुनियादी सबब है। तौहीद अगर इंसान के पास हो तो वह जन्नत, अगर किसी इंसान के पास तौहीद नहीं है तो वो जहन्नम। क्या मतलब है तौहीद का? एक अल्लाह को मानना और उसी एक अल्लाह की इबादत करना, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करना, इसको तौहीद कहा जाता है। तो जो इंसान तौहीद को अपनाएगा वो जन्नत को चले जाएगा, ये बुनियादी सबब है, और वो जहन्नम से बच जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन शहीदा अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह हर्रमल्लाहु अलैहि नार, कि जो आदमी इस बात की गवाही देगा कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, जो इस बात की गवाही देगा अल्लाह ने उस पर जहन्नम को हराम करार दिया। तो गवाही जबान से नहीं, सिर्फ जो है जबान से नहीं बल्कि दिल से भी उसको कहना होगा, उस पर अमल करना होगा। अल्लाह के अलावा वो किसी की इबादत नहीं करेगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करेगा, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस पर जहन्नम को हराम करार दे दिया। तो इस बात की गारंटी दी गई है कि जो आदमी भी शिर्क नहीं करेगा दुनिया में, क़यामत के दिन वो ज़रूर जन्नत में दाखिल होगा। अब आदमी पर मौकूफ, अब आदमी के ऊपर है कि वह जन्नत को जाना चाह रहा है या जहन्नम को जाना चाह रहा है। अगर जन्नत को जाना है, जहन्नम से बचना है, तो तौहीद को इख्तियार कीजिए, शिर्क से बचिए। अगर नहीं, आप उसकी कोई परवाह नहीं कि आप जन्नत जा रहे हैं या जहन्नम को जा रहे हैं, तो इंसान अगर जहन्नम को जाना चाहता है तो फिर जैसे चाहे शिर्क कर सकता है, शिर्क के बहुत सारे असबाब हैं। तो मेरे भाइयों, शिर्क से बचने की ज़रूरत है। अगर हम शिर्क से बचेंगे तभी चलकर हम जो है जहन्नम से बचेंगे। दूसरा सबब है
जिससे हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं वो है इखलास। हमने कलीमा भी पढ़ लिया, हम इबादत भी कर रहे हैं, तो इस इबादा इन इबादत में इखलास की ज़रूरत है। सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करना, अल्लाह को खुश करना हमारा मकसूद हो। हम कोई भी अमल करें, चाहे वो कितनी बड़ी इबादत क्यों ना करें या छोटी इबादत, आप अपनी ज़बान से सुभान अल्लाह भी कहते हैं या अल्हम्दुलिल्लाह भी कहते हैं, तो सिर्फ़ इसलिए कहें ताकि मैं अल्लाह को राज़ी करूँ, अल्लाह को खुश करूँ। उसके अलावा कोई मकसद मेरा ना हो, मैं दुनिया को दिखाने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए या दुनिया की कोई चीज़ हासिल करने के लिए अगर कोई आदमी करता है तो फिर वो ऐसा अमल उसका कबूल नहीं होगा। इंसान की कोई भी इबादत अगर कबूल होना है तो उसकी दो शर्तें हैं, एक इखलास, उसके दिल में इखलास हो, वो सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करने के लिए वो अमल करे, और दूसरी शर्त है मुताबअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक अमल करे, तभी चलकर उसकी इबादत कबूल होगी। इन दोनों शर्तों में से अगर कोई एक शर्त भी नहीं पाई जाए तो उसकी इबादत कबूल नहीं होगी। मिसाल के तौर पर एक आदमी है सुन्नत रसूल के मुताबिक अमल कर रहा है, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया तरीका वैसे ही इबादत कर रहा है, मगर उसके दिल में इखलास नहीं है, वो दुनिया के लोगों को खुश करने के लिए कर रहा है या दुनिया की कोई चीज़ हासिल करने के लिए कर रहा है, तो उसकी इबादत कबूल नहीं होगी। या फिर कोई आदमी उसके दिल में इखलास है, सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए इबादत कर रहा है, मगर उसका तरीका सही नहीं इबादत करने का, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका बताया उससे हट करके मनमानी तरीके से वो इबादत कर रहा है, तो उसकी इबादत भी कबूल नहीं होगी। तो इन दोनों शर्तों का एक साथ पाया जाना ज़रूरी है, इखलास भी और मुताबअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तभी चलकर इंसान की जो है उसकी जो भी इबादत होती है वो कबूल होती है। तो गर्ज है कि मेरे भाई हम जो भी इबादत करें हम जो है अल्लाह को राज़ी करने के लिए करें। यह दुनिया क्या है, चंद दिन की ज़िंदगी है, हर किसी को मरना है और हर किसी को जो है जाना है। दुनिया के लिए हम करेंगे तो कौन हमारे लिए काम आएगा क़ियामत के दिन, कोई काम नहीं आएगा। दुनिया को राज़ी करने के लिए, दुनिया को खुश करने के लिए, दुनिया को बताने के लिए हम करें तो कोई चीज़ हमारे काम आने वाली नहीं, तो फिर ऐसे मौके पर क्यों जो है हम किसी को दिखाने के लिए या दुनिया के लिए हम अमल करें। अल्लाह को खुश करने के लिए करें, अल्लाह को राज़ी करने के लिए करें, तो बस यही काफ़ी है इंसान की नजात के लिए। तीसरी एक वजह, तीसरा जो सबब है जिसके ज़रिए से हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं वो है तक्वा, अल्लाह का डर। तक्वा का मतलब क्या है, इंसान चाहे लोगों के दरमियान हो या तन्हाई में हो, वह जहाँ कहीं भी हो अल्लाह से डर करके ज़िंदगी गुजारे, हराम कामों से बचे। सिर्फ लोगों के दरमियान हैं तो हराम कामों से बच रहे हैं, जब अकेले चले गए तन्हा हैं कोई नहीं देख रहा है तो हराम कामों में पड़ गए, इसको तक्वा नहीं कहते हैं। तक्वे का मतलब ये है कि आदमी सारे लोगों के दरमियान भी हराम से बचे और जब तन्हा होता है तब भी हराम चीज़ों से बचे, हराम देखने से बचे, हराम खाने से बचे, हराम पहनने से बचे, हराम बोलने से बचे, हर हराम जितने भी मुहर्रमात हैं सारे मुहर्रमात से बचकर रहे, इसी को तक्वा कहा जाता है। और जो लोग तक्वे के साथ दुनिया में ज़िंदगी गुजारते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर करके ज़िंदगी गुजारते हैं, ऐसे ही लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन क़ियामत के दिन बचाएगा, ये कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। जैसा कि मैंने पुल सिरात के ताल्लुक से बताया आपके सामने कि पुल सिरात के ताल्लुक से अल्लाह ने एक बात बताई, फरमाया व इन मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमन मक़दिया। ये जो जब पुल सिरात डाला जाएगा, जहन्नम के ऊपर से जो ब्रिज डाला जाएगा, उस पुल पर से हर एक को गुजरना है का अल्लाह ने, व इन मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमन मक़दिया, हर किसी को ब्रिज पर से गुजरना है। थुम्मा नुनज्जिल लदीना तक़ौ, फिर जब लोग गुजरेंगे उसके ऊपर से हम उन लोगों को बचाएंगे जो दुनिया में तकवे के साथ ज़िंदगी गुजार रहे थे, जो अल्लाह से डर करके जो है ज़िंदगी गुजार रहे थे, हम उन्हें बचा लेंगे। वनदरु ज़ालिमीन फ़ीहा जिसिया, और वो लोग जो दुनिया में अल्लाह से डरे बगैर ज़िंदगी गुजार रहे थे ऐसे लोग देंगे, वो घुटनों के बल जो है कट करके ब्रिज के ऊपर से नीचे गिर जाएंगे। ये ब्रिज कैसी होगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आती है कि यह हदीस जो हमारा बाल है सर का बाल, इस बाल से भी ज़्यादा बारीक है और तलवार से भी ज़्यादा तेज़ है, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो इस ब्रिज पर से गुजरना है, तो अल्लाह के नबी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा जो लोग दुनिया में
तकवे के बगैर जिंदगी गुजारते हैं, हम उन्हें कट कर अपने घुटनों के बल नीचे गिरने के लिए छोड़ देते हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर करके हमें ज़िंदगी गुजारना। जहन्नम से बचने का एक और सबब है, वो है दुआएं कसरत से करें अल्लाह से, कसरत से अल्लाह से माफ़ी मांगें, कसरत से जहन्नम से बचने की दुआएं मांगें, कसरत से जन्नत पाने की दुआएं मांगें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में कहा, यह रहमान के बंदों की सिफत है ये कि वो कसरत से दुआएं करते हैं। फरमाया अल्लाह ने, वल्लदीना यकूलूना रब्बना सरिफ अन्ना अदाब जहन्नम, रहमान के बंदों की सिफात का तज़किरा करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सिफत का तज़किरा फरमाया कि रहमान के बंदे कहते हैं, रब्बना सरिफ अन्ना अदाब जहन्नम, कि ए हमारे रब हमको जहन्नम के अजाब से बचा ले। दुआएं करना चाहिए, जहन्नम से बचने के लिए अलग से बंदों से चाहिए कि वो दुआएं करें, अल्लाह से जो है माफ़ी मांगते हुए जहन्नम से बचने की दुआएं करें। अल्लाह ने फरमाया, इन्ना अदाबहा काना गरामा, ये जो जहन्नम का अजाब है कोई मामूली अजाब नहीं, चिमट जाने वाला अजाब है। तो इतना जो ख़तरनाक अजाब है, ऐसे बंदों से बचने के लिए दुआएं करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, फरमाया, मन सअल अल्लाह अल जन्नत सलास मर्रात, कि जो भी आदमी दिन में तीन मरतबा अल्लाह रब्बुल आलमीन से जन्नत मांगता है, कालतिल जन्नत, तो जन्नत खुद कहती है, अल्लाहुम्मा अदखिलहुल जन्नत, ऐ अल्लाह तो उसको जन्नत में दाखिल फरमा दे। दुआ करे बंदा आदमी दिन में तीन मरतबा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नत, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नत, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नत, ऐ अल्लाह मैं तुझसे जन्नत मांगता हूँ, ऐ अल्लाह मैं तुझसे जन्नत मांगता हूँ, ऐ अल्लाह मैं तुझसे जन्नत मांगता हूँ। तो जन्नत खुद कहेगी इस आदमी के लिए कि ऐ अल्लाह तू इस बंदे को जन्नत में दाखिल कर दे। और फिर फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वमन इस्तजारा मिनन नारी सलासा मर्रात, और जो आदमी जहन्नम से तीन मरतबा पनाह मांगता है, क्या कहता है, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, ऐ अल्लाह तू मुझे जहन्नम से बचा ले, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, ऐ अल्लाह तू मुझे जहन्नम से बचा ले, कालतिन नार, जहन्नम खुद कहेगी, अल्लाहुम्मा अजिरहु मिनन नार, ऐ अल्लाह तू उसे जहन्नम से बचा ले। कितनी बड़ी बात बताई गई है, मामूली मामूली दुआएं करना हमारे लिए मुश्किल हो गया है, दुआओं का एहतमाम नहीं करते हम लोग मुसलमान। सुबह की दुआएं, शाम की दुआएं, और इतनी प्यारी प्यारी दुआएं हमें सिखाई गई कि जो आदमी तीन मरतबा जन्नत मांग ले तो जन्नत उसके लिए कहेगी कि अल्लाह उसे जन्नत में दाखिल फरमा दे, और जो दिन में तीन मरतबा जहन्नम से पनाह मांगता है खुद जहन्नम कहेगी कि अल्लाह तो उसे जहन्नम से बचा ले। तो इतनी प्यारी दुआएँ हमें सिखाई गई, हमें उसका एहतमाम करना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन से कसरत से दुआएं करना चाहिए कि अल्लाह हमें तू जहन्नम से बचा ले। इसके बाद एक और चीज़ जिससे हम जहन्नम से अपने आप को बचा सकते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, मन सल्ला लिल्लाह अरबईन यौमन फी जमातिन युद्रिकु तकबीरतल उला कुतिब लहु बराअतान, कि जो आदमी भी 40 दिन तक मुसलसल बगैर किसी नागे के, 40 दिन की नमाजें मुसलसल बगैर किसी नागे के, बगैर किसी ऑप्शंस के, वो तकबीर उला के साथ, इमाम जब अल्लाहु अकबर कहकर नमाज शुरू करते हैं जो तकबीर उला होती है, तकबीर तहरीमा, उसके साथ 40 दिन मुसलसल जमात के साथ कोई आदमी अगर नमाज पढ़ता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुतिब लहु बराअतान, उसके लिए दो आज़ादियाँ लिखी गई हैं, बराअतु मिनन नार, बराअतु मिनन निफाक, उसको जहन्नम से आज़ादी मिलेगी और निफाक से आज़ादी मिलेगी। कितनी बड़ी बात बताई गई, करना मुश्किल है लेकिन आदमी कोशिश करे तो कर सकता है। सलफ इसका एहतमाम करते थे, अगर आपने 20 दिन पढ़ लिया तकबीर उला के साथ, 20 दिन नमाज पढ़ ली, दरमियान में कोई एक नमाज आप जमात के साथ इमाम की तकबीर अल्लाहु अकबर ये छूट गया, आप ताखिर से आ गए, तो फिर ये ख़त्म हो जाएगा, आपको दोबारा शुरू करना होगा। तो इस तरह से कोई आदमी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी शर्त के साथ बताया, जो आदमी 40 दिन की नमाजें फी जमातिन जमात के साथ तकबीर उला के साथ पंज वक्त नमाजें अगर पढ़ता है तो उसके लिए ये दो आज़ादियाँ लिखी गई हैं। जो आदमी कोशिश करना चाहे करे, इंशाल्लाह उसके लिए जो है जो फजीलत बताई गई वो उसको मिल जाएगी। तो हमें जो है इसकी कोशिश करना चाहिए। एक और हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और सबब बताते हुए फरमाया, लयरी जन्नार अहदुन, वो आदमी हरगिज़ जहन्नम में दाखिल नहीं होगा, कौन,
सल्ला कबल तुलू इशम्स व कबल गुरूबी है, वो आदमी जो सूरज के तुलू होने से पहले की नमाज और सूरज के गुरूब होने से पहले की नमाज की पाबंदी करता हो, यानी अलफ़जर व अलअस्र, यानी फ़जर और असर की नमाज का अहतमाम। पांच वक्त की नमाजें फ़र्ज की, कोई भी नमाज माफ़ नहीं है, लेकिन खसूसियत के साथ इन दोनों नमाजों के सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी इन दोनों नमाजों की पाबंदी करता है ऐसा बंदे को जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है जहन्नम से बचा लेगा। और ये फरमाया नबी करीम ने, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बंदा हरगिज जहन्नम में दाखिल नहीं होगा। कितनी बड़ी बात बताई गई। अब फजर और असर इन दोनों अवकात की नमाजों की इतनी अहमियत के साथ क्यों बताया गया? फजर की नमाज के वक्त में इंसान को नींद बड़ी प्यारी होती है, नींद को कुर्बान करना, जिस्मानी राहत को कुर्बान करके ऐसी हालत में जो है सब कुछ बर्दाश्त करके नमाज को आना आसान काम नहीं, यकीनन मशक्कत का काम है, यकीनन कुर्बानी का काम है, आसान काम नहीं है। इंसान को उठना है, उठ करके वक्त पर आना है, नमाज पढ़ना है। और असर का वक्त क्यों इसकी इतनी अहमियत दी गई असर की नमाज को? असर का वक्त जो होता है एक मार्केट का वक्त होता है, यानी बिजनेस का वक्त होता है, ठंडापन आ जाता है माहौल में, मुआशरे में, सोसाइटी में, तो बाज़ार में लोग ज़्यादा आ जाते हैं और इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा कारोबार होता है, तो ऐसे वक्त में सारी चीज़ों को कुर्बान करके आप नमाज के लिए आए, ये बहुत बड़ी चीज़ है। तो इन दोनों नमाजों की पाबंदी करने वालों के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी सुनाई है कि वो बंदा जहन्नम में दाखिल नहीं होगा। तो मेरे भाइयों, ज़रा अपने आप को सवाल करके देखिए कि हम में से कितने लोग हैं फजर की पाबंदी करते हैं। फजर की नमाज को हम देखते हैं हर मस्जिद का यही हाल है कि बड़ी मुश्किल से दो सफ़ें बढ़ने लगती हैं। रमज़ान आ गया तो मुसलमान तो आ जाते हैं हम लोग, लेकिन ये चीज़ क्यों जो है दूसरे दिनों में? क्या नमाज सिर्फ रमज़ान के महीने में फ़र्ज़ है? नहीं, नमाज सिर्फ रमज़ान के महीने में फ़र्ज़ नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर दिन एक मुसलमान पर पांच वक्त की नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं। अगर कोई आदमी दूसरे दिनों में नमाज छोड़ेगा तो क्या उसका सवाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास नहीं होगा? बल्कि क़यामत के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामा अस्सलाह। ये सलाह जिसके ताल्लुक से, यानी आमाल का जो हिसाब व किताब होगा क़ियामत के दिन, सबसे पहले जिस इबादत का हिसाब व किताब लिया जाएगा वह नमाज का हिसाब व किताब लिया जाएगा। और ये भी फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो आदमी नमाज के मामले में कामयाब हो जाएगा तो वो जो है दूसरी चीज़ों में कामयाब हो जाएगा, और जो आदमी नमाज के मामले में नाकाम हो गया तो वह दूसरे मामलों में भी नाकाम हो जाएगा। इतनी बड़ी बात बताई गई। यह अज़्म कर लीजिए कि हम चाहे रमज़ान हो या गैर रमज़ान हो, हम नमाज नहीं छोड़ेंगे, हम नमाज की पाबंदी करेंगे, चाहे वो फजर की नमाज हो, जोहर की नमाज हो, असर की नमाज हो, मगरिब हो या आयशा, किसी भी नमाज में हम नागा नहीं करेंगे, हम नमाज को नहीं छोड़ेंगे, हम नमाज की पाबंदी करेंगे। इस बात का अज़्म कर लीजिए, फ़र्ज़ है ये नमाज हमारे ऊपर, कैसे हम नमाजों को छोड़ सकते हैं? तो फ़र्ज़ है कि मेरे भाइयों नमाज की पाबंदी करें, नमाजों का अहतमाम करें, यह हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन कल क़यामत के दिन बड़ी सख्त गिरफ्त करेगा। इस बात से जो है हमें मुतनब्बे हो जाना चाहिए। एक और चीज़ जिससे हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं वो है रोज़ा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े की बड़ी फजीलत बताई है। और मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्सौमु जुन्नतुन मिनन नार, ये रोज़ा जो है जहन्नम से बचने के लिए एक ढाल है। आप कोई पत्थर लेकर आपको मार दिया, मिसाल के तौर पर किसी ने आपको पत्थर से मारा, तो आप बचने के लिए क्या करेंगे? कोई चीज़ आड़े रख देंगे ताकि वो पत्थर आकर आपको ना लगे। तो ऐसे ही रोज़ा जो है हमारे लिए एक आड़ है जिससे हम जहन्नम से बचा सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देकर बताया कि अस्सौमु जुन्नतुन मिनन नार, रोज़ा एक आड़ है जिससे हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं। हमें, हमारे ऊपर, हर मुसलमान पर जो है रोज़ा फ़र्ज़ है। मुसलमान को चाहिए कि वह रमज़ान के पूरे रोज़े रखे। बाज़ मुसलमानों को हम देखते हैं कि जो है रोज़ा छोड़ करके खाते पीते फिरते हैं। कितनी बड़ी शर्म की बात है कि रोज़ा छोड़ करके जो है रहना रमज़ान के महीने में फ़र्ज़ रोज़े, ये कितनी बड़ी जो है अफसोस की बात है। उमर रज़ी अल्लाह ताला, एक आदमी शराब पी करके रमज़ान के महीने में आ रहा था, उसको कोड़े लगाए उमर रज़ी अल्लाह ताला ने और कहा शर्म नहीं आती तुमको? इलाके के छोटे छोटे बच्चे रोज़े रखे हुए हैं और तुम इतने बड़े इंसान हो और तुम रमज़ान के महीने में रोज़े रखे बगैर शराब पी के फिर रहे हो। हमारे माशरे में हम देखते हैं कि लोग रोज़ा रखे बगैर खाते पीते फिरते हैं।
रमजान के महीने में भी मुसलमानों को हम होटलों में खाते पीते हुए देखते हैं, इतने शर्म की बात है हमारे लिए। रमजान के रोजे फर्ज है मेरे भाइयों, सिर्फ रमजान के रोजे नहीं, उसके बाद की जो भी नवाफिल मसनून रोजे हैं उनका भी एहतमाम करना चाहिए। शव्वाल के रोजे हैं और उसके अलावा जो भी रोजे आते हैं इन रोजों का एहतमाम करना चाहिए। ये रोजे हमें जहन्नम से बचने के लिए एक बहुत बड़ा सबब बनेंगे। उसके अलावा एक और सबब है जिससे हम अपने आप को बचा सकते हैं, वो है सदका व खैरात करना। सदका व खैरात ये बहुत बड़ी इबादत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने देखी कुरान मजीद में और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी जगहों पर बयान फरमाया कि कसरत से सदका व खैरात करो, आप अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक बताया कि क़यामत के दिन जब लोग सब के सब परेशान रहेंगे, ऐसे वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श का साया 7 किस्म के लोगों को नसीब होगा। उनमें से एक आदमी वो होगा जो दुनिया में अल्लाह की राह में सदका व खैरात करता था सीधे हाथ से, लेकिन उसके बाएं हाथ को पता नहीं चलता था। यानी अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए पूरे इखलास के साथ वो अल्लाह की राह में खर्च करता था। और सदका व खैरात कितनी बड़ी चीज़ है कि इंसान जो खर्च करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक जो है उसका मकाम व मर्तबा ऊँचा हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसियत के साथ रमज़ान के महीने में सदका व खैरात बड़ी तेज़ी से करते थे, बहुत ज़्यादा सदका व खैरात करते थे। मेरे भाइयों अपनी ज़कात निकालें, सदका व खैरात जो है निकाल करके अल्लाह की राह में खर्च करें। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें अब जो है जहन्नम से बचाती हैं। एक और चीज़ है जिससे हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं, वो है अल्लाह के डर से रोना। अल्लाह के डर से रो करके अपनी आँखों से आंसू बहाना, इससे जो है हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة, फरमाया कि तुम्हारे दिल सख्त हो गए, तुम्हारे दिल सख्त हो गए। कैसे सख्त हो गए हैं? पत्थरों की तरह सख्त हो गए तुम्हारे दिल, बल्कि पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए। او اشد قسوة, पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए तुम्हारे दिल। क्योंकि पत्थर फटता है तो पत्थर से भी पानी निकल सकता है, लेकिन तुम्हारी आंखों से पानी नहीं निकलता। अल्लाह के डर से कभी आंखों से पानी नहीं निकलता इंसानों की। कितने लोग होंगे जो अपनी आंखों से जो पानी निकालते होंगे अल्लाह के डर से, अल्लाह से माफ़ी मांगते हुए, जहन्नम से पनाह मांगते हुए, जन्नत की तलब में कब्र के अजाब से पनाह मांगते हुए कितने लोग होंगे रो करके अपनी आंखों से आंसू बहाते होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में रोते तो सहाबा किराम बताते हैं कि आपके सीने से ऐसी आवाज़ आती जैसे हांडी में कोई चीज़ पक रही हो। हांडी में कोई चीज़ जब पकती है तो जैसी आवाज़ आती है वैसी आवाज़ आपके सीने से जो निकलती, इस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोया करते थे। हज़रत उस्मान इब्न अफ्फान रज़ियल्लाहु तआला के सामने कब्र का तज़किरा आता तो इस कदर रोया करते थे कि उनकी पूरी दाढ़ी भीग जाया करती थी आंसुओं से। मेरा और आपका क्या हाल है? बड़ी मुश्किल से हमारी पलकें भी नहीं भीगती हैं, एक कतरा भी हमारी आंखों से निकलना मुश्किल हो गया है जिससे हमारी पलकें भी नहीं भीगती। कितना दिल हमारा सख्त हो गया है देखिए। अगर रोना नहीं आ रहा है तो समझिए कि हमारा दिल सख्त हो गया है, इसीलिए हमारी जो है हमें रोना भी नहीं आ रहा है और हमारी आंख से आंसू भी नहीं निकल रहे। मेरे भाइयों कोशिश करना चाहिए। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया अगर किसी इंसान को आंखों से पानी नहीं आ रहा है, रोना नहीं आ रहा है, कम अज़ कम अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफ़ी मांगते हुए, जहन्नम से पनाह मांगते हुए रोने का चेहरा बनाए। रोने का चेहरा बनाएगा तो आहिस्ता आहिस्ता उसको रोना आएगा। आप कोशिश ही नहीं कर रहे, मुझे तो आंखों से पानी ही नहीं आ रहा, मैं क्या करूं, रोना नहीं आ रहा, मैं क्या करूं, नहीं, कोशिश करें, चेहरा बनाएं, पहले रोने का चेहरा बनाएं। कोशिश करते करते अल्लाह के डर से आंखों से आंसू निकल जाएंगे। तहज्जुद में उठना है, अकेले में दुआएं करना है अल्लाह रब्बुल आलमीन से, रोना है, गिड़गिड़ाना है, आंखों से आंसू जो है पानी निकालना है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो आंखें ऐसी हैं जिसे जहन्नम की आग जो है नहीं छुएगी। कौन सी आंखें? एक वो आग, एक उस आदमी की आंखें जो अल्लाह की राह में जो है पहरा देती हैं लोगों को। यानी लोग जा रात में सोते हैं तो कुछ लोग होते हैं लोगों की हिफाजत करने के लिए रात में जग करके हिफाजत करते हैं बॉर्डर वगैरह पे, मुसलमानों की हिफाजत, लोगों की हिफाजत के लिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे लोगों जो जाग करके लोगों की हिफाजत करते हैं ऐसे आदमी की आँख को जहन्नम की आग नहीं छुएगी। और दूसरा वो आदमी की आँख जो अल्लाह के डर से आंसू बहाती है, वो आँख जहन्नम की आग नहीं छुएगी उस आँख को जिसकी आँख से जो है पानी निकलता है अल्लाह के डर से।
मेरे भाई ये रोने की ज़रूरत है। बहुत कम हम दुआएं करते हैं, बहुत कम अल्लाह के डर से हम रोते हैं। इन सारी चीज़ों को हमें इख्तियार करने की ज़रूरत है। एक आखिरी बात, जहन्नम से बचने का एक और बड़ा सबब यह है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मनी बतुलिया मिन हाज़िहिल बनाति बिशैइन कुन्ना लहू सित्रम मिनन नार। अल्लाह ने किसी को बेटी दी है, बेटी का मकाम बताया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में, अल्लाह ने अगर किसी को बेटी दी है, अगर वो उस बेटी की अच्छी तरबियत करता है, फअहसन इलैहिन्ना, अगर वो अपनी बेटी की अच्छी तरबियत करता है, इस्लामी तालीमात से जो है आरास्ता करता है, अच्छा रिश्ता करके उसका जो है निकाह करके दे देता है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये बेटियां उसे जहन्नम में जाने से जो है आड़ बन जाएंगी। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितनी बड़ी फजीलत बताएगी। लोग बेटी पैदा होने पर अफसोस का इजहार करते हैं, तकलीफ का इजहार करते हैं, लेकिन यहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी का पैदा होना एक बड़ी रहमत बताया। जिस घर में बेटी पैदा हो गई उस आदमी के लिए जहन्नम से बचने का एक सबब मिल गया, समझिए। अच्छी तरबियत करें, इस्लामी तालीमात से आरास्ता करें, यही बेटियां इंशाअल्लाह उस बाप के लिए कल क़यामत से जाने से बचने का एक सबब बन जाएंगी। बोझ नहीं समझना चाहिए बेटियों को। गर्ज है कि मेरे भाइयों, ये बहुत सारे असबाब, यही नहीं, इसके बहुत सारे और भी असबाब हैं। ये कुछ बड़े बड़े असबाब मैंने आपके सामने बयान किए हैं। इस तरह के जो भी असबाब हैं, कितने असबाब हैं, इतने असबाब हैं, हम अपने आप को जहन्नम से बचा सकते हैं। कोशिश करें कि हम अपने उसको अपनी ज़िंदगियों में नाफिज़ करें। बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है, लेकिन नाफिज़ करना है, हमने अपने आप को जहन्नम से बचाना है। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कुरान मजीद की उस आयत को पढ़ करके, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जो आदमी भी जहन्नम से बचा लिया गया, व उदखिलल जन्नत, और जन्नत में दाखिल हो गया, फ़कद फ़ाज़, तो वो कामयाब हो गया। तो सबसे बड़ी कामयाबी यही है, इसके लिए हमें मेहनत करना है, कोशिश करना है। मुख्तसर ज़िंदगी है, कितने साल हम जिएंगे, 60 साल, 70 साल, 100 साल, कितने साल जिएंगे? उसके बाद मरना ही तो है। क्यों इस दुनिया के पीछे हम अपना वक्त लगाएं? दुनिया के लिए भी कोशिश करना है, बीवी बच्चे घर सब कुछ है, वो भी करना है, लेकिन हमारे ज़िंदगी का असल मकसद है अल्लाह की इबादत करके, अल्लाह को राज़ी करके जहन्नम से अपने आप को बचाना और जन्नत पाना। इसके लिए हम अपनी ज़िंदगी लगाएं। दुनिया में किसी को रहना नहीं है, कोई भी नहीं रहेगा इस दुनिया में, सबको मरना है, सबको कब्र में जाना है, वहाँ पर जाकर गलना है, सड़ना है, सब कुछ होना है, कोई भी यहाँ पर रहेगा नहीं। इस बात को अपने जहन और दिमाग में बिठाएंगे कि हमें एक दिन मरना है, मौत आएगी। अल्लाह ने फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। दुनिया में इंसान ने हर चीज़ का इनकार कर दिया, कुरान का इनकार किया, इस्लाम का इनकार किया, नबी का इनकार किया, अल्लाह का इनकार किया, हर चीज़ का इनकार किया, लेकिन ये की चीज़ है जिसका आज तक दुनिया में किसी ने इनकार नहीं किया, वह है मौत। किसी भी वो मजहब का मानने वाला हो, मौत का इनकार आज तक किसी ने नहीं किया। सबको मालूम है कि मरना है, लेकिन मरने के बाद क्या होगा एक मुसलमान ही समझ सकता है, एक मुसलमान ही जानता है। तो उसके लिए हम तैयारी करें, दुनिया के पीछे हमको नहीं पड़ना है। रब्बुल आलमीन इसी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को इन बातों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें कसरत से आमाल करके अपने आप को जहन्नम से बचाने की तौफीक नसीब फरमाए। रब्बुल आलमीन हम सब को जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमाए। रब्बुल आलमीन हमारी इबादत को कबूल फरमाए। रब्बुल आलमीन इस रमज़ान के महीने में हमें कसरत से तुझे राज़ी करने के लिए जितनी भी इबादतें हो सकती हैं अल्लाह इबादत करके तुझे राज़ी करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह हमारे रोज़ों को कबूल फरमा, अल्लाह हमारी तरावी को कबूल फरमा, अल्लाह हमारी तिलावत को कबूल फरमा, अल्लाह हमारे सदक़ा व खैरात को कबूल फरमा। रब्बुल आलमीन हम में से जो भी बीमार हैं अल्लाह उन्हें शिफाए कामिला और आजिला अता फरमा। अल्लाह जिनके घर में जो भी परेशानियां हैं अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। रब्बुल आलमीन हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। रब्बुल आलमीन जब तक हमें दुनिया में रख किताब व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमा। जब मौत आए खातिमा बिलखैर फरमा। आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बारकल्लाह बारकल्लाह लना व लकुम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीम मलिकुन बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।